शुक्रवार बांगिरीपोषी ब्लॉक तालबंध ठारे थिबा नेचर कैंपर शुभ उद्घाटन हो जाइछे। एही अवसर में जंगल और परिवेश मंत्री गणेश राम सिंह खुंटियाଙ୍କ सह विधायिका संजली मुर्मू और सांसद नवचरण माझी उपस्थित रहिथिले। तेबे नेचर कैंप उद्घाटन करबा परे स्थानीय अंचल रे पर्यटन शिल्पर अभिवृद्धि को नै नुआ आशा संचार हेउतबा बेले अधिक पर्यटक आसिले स्थानीय लोकंक पई अधिकरु अधिक रोजगार सृष्टि हेब और सेमानक आर्थिक अभिवृद्धि घटिबो बोली आशा करा जाउछे। तेबे तालबंध नेचर कैंप रे पर्यटकंक पई 10टी विलासपूर्ण शीतताप नियंत्रित कटेज रहिछे। एथिपई ऑनलाइन बुकिंग रो सुविधा रहिछे। 24 घंटा पई एही कटेज रो मूल्य 8 रु 12 हजार टंका मध्य रे रहिछे। एही कटेज रे रहिबा सह सिमिलीपाल अभयारण्यर चहला बरहीपाणी जरंधा लुलुंग आदि स्थान को जाई परिबे पर्यटक। सेमानक सुविधा पई प्रथम पर्याय रे 5 जण गाइड 5 जण सफारी ड्राइवरଙ୍କ सहित 25 जण लोक को अन्य कार्य पई नियुक्त करा जाइछि बोली तालबंध डेप्यूटी रेंजर तथा एसीएफ शैलेन्द्र दास कहिसंते। प्रथमतः मुझे माननीय मुख्यमंत्री को धन्यवाद देवी। माननीय आमर जंगल मंत्री तथा गणेश राम सिंह खुंटिया को बहुत बहुत धन्यवाद देवी। तांकरी प्रयास कर्मे आज गोटे बांगिरीपोषी रे जोटा प्रसिद्ध अंचल जोटा कि आमर तालबंध अच्छी जोटा आज इनाग्रेशन होती जोटा कि मंत्री भी आगे बहुत जगह कही आमर ऑल इंडिया रे जोटे दीटा जगह हूँ स्थान जोटा कि आमर विश्व दरबार स्थान पाई जोटा हूँ लद्दाख आ गोटे हूँ सिमिलीपाल जो सिमिलीपाल गर्व गौरव पाई आज आम मैंने बहुत खुशी बहुत आनंदित कि बेसी आनंदित कि ये लोकल लोक मैंने समस्त एंगेजमेंट पाई पारिबे। गाइड माने जंगल रे पर्यटक मानक सह रहिबे। सेमानंको एठाकार स्वतंत्रता बाबतरे बुझाइबे और समस्त आकर्षणीय स्थान बुली देखाइबे। तेबे तालबंध इको टूरिज्म को जीवा पाई बांगिरीपोषी मुख्य बाजार ठारू 25 किलोमीटर पहाड़ पर्वत घेरा दे भीतर को जीवाकु हेबो पर्यटकंको। पर्यटकंक आगमन रे स्थानीय अंचलर बहु युवपीढ़ी कर्म नियुक्ति पाइबा सह लोकंको आर्थिक क्षेत्र रे उन्नति घटिबो बोली उपस्थित अतिथि माने मत दैछन्ते। एवं आमर आंचलिक विधायिका संजली मुर्मू तथा मयूरभंज एपी मु निजे आमर कर कमल शुभ उद्घाटन कराई। यार मुख्य उद्देश्य जे विभिन्न अंचल जो पर्यटक माने आसुचंती गोटे रहिबार सुविधा एमती नथिला। तो आज आश्चर्य लगुच मु हाली हाली माने आपन लक्षादीप फेरी आसी आम टीम जाइथिला पंचायत एवं आरडी डिपार्टमेंट ता अपेक्षा आहरी एटा क्वालिटी अछि। ओडिशा सरकार जंगल परिवेश जलवायु परिवर्तन विभाग तरफ शुभारंभ हो जाइछे मयूरभंज जिला तालबंध नेचर कैंप। एठारे समस्त विलास व्यसन सामग्री सह नेचर कैंप पई 10टी अत्याधुनिक कटेज गृह होटेल शिशु उद्यान स्विमिंग पूल जिम्नासियम भली प्रमुख सुविधा रही है। सिमिलीपाल जंगल सफारी पई 5टी गाड़ी मध्य रही। विशेष भाव में पर्यटक माने नूतन भ्रमण स्थलीर मजा उठाइबा सह स्थानीय अंचलर आर्थिक समस्या दूर हेबो बोली मंत्री कहिसंते। एने स्थानीय ग्रामवासी राज्य सरकार को धन्यवाद जणाइछन्ते। व्यवस्था है आमर सेमती किछि नै किंतु मंत्री आसिकी आमर ए जो टूरिज्म पे आमर एठी खुला है आसिकी उद्घाटन कले आम ए पाखापाखि आम गाँ व्यतीत आम पाखापाखि लोक बहुत उपकृत हेबे। माने बर्तमान आमर ड्राइविंग पे मु पठेली 6-7 मास खंड हेलानी ताने काम करछन्ती से आमर कैंप इयरे बरई पानी। मयूरभंज प्रदीप्त होता रिपोर्ट खबर ओडिशा।